भरत जी, आज हम आपके लिए शायरी का वीडियो लेकर आए हैं। प्लीज शायरी का पूरा ध्यान से सुनिएगा कि भरत जी ये रात चांदनी बनकर आंगन में आए, कि ये रात चांदनी बनकर आंगन में आए, ये तारे लोरी गाकर आपको सुनाए। आपको इतने प्यारे सपने आए कि आपको इतने प्यारे सपने आए कि नींद में भी आप हल्के से मुस्कुराए, नींद में भी आप हल्के से भी मुस्कुराए।